सो व्हाट्सअप गाइज, तो आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं स्टैक्स की तरफ से आने वाला उनका न्यूली लॉन्च मैकेनिकल कीबोर्ड जो कि है मैनलिया 87 TKL, जो आता है 80% डिज़ाइन लेआउट के साथ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल बिग शाउट आउट टू स्टैक्स के भी, जिन्होंने मुझे उनका प्रोडक्ट रिव्यू करने के लिए भेजा है और ये प्रोडक्ट मेरे को रिटर्नेबल बेसिस पे रिसीव हुआ है। सो लेट अनबॉक्स दिस प्रोडक्ट। तो भाई पैकेजिंग के रिलेटेड बात किया जाए तो पैकेजिंग काफी ज्यादा अच्छी है और बॉक्स के अंदर हमें फुल सेफ्टी देखने को मिल जाती है कीबोर्ड के लिए। और भाई ये कीबोर्ड आपको प्रीमियम पैकेजिंग के साथ रिसीव होता है। अगर कीबोर्ड के पैकेजिंग की बात की जाए तो ये काफी ज्यादा प्रीमियम लुक प्रोवाइड करती है, और करे भी क्यों ना, क्योंकि ये कीबोर्ड सिर्फ और सिर्फ 7000 के बजट में आ जाता है। सो बॉक्स के अंदर हमें एक केस देखने को मिल जाता है जो कि काफी ज्यादा प्रीमियम लुक्स देता है, और केस के ऊपर एक मैनल की ब्रांडिंग दिख जाती है। तो लेट्स अनबॉक्स दिस केस। तो केस के अंदर हमें एक ब्रेडेड केबल मिल जाती है चार्जिंग के लिए, और साथ ही साथ एक की कैप पुलर मिल जाता है कीज को निकालने के लिए या फिर बदलने के लिए। सो हियर्स कम्स आवर ब्यूटी गाइज, द मैनलिया 87 कीबोर्ड। देखने में भी काफी ज्यादा सुंदर है गाइज, रियल में भी कलर मुझे काफी ज्यादा पसंद आए। अगर कीबोर्ड की क्वालिटी के बारे में बात की जाए तो क्वालिटी काफी ज्यादा प्रीमियम लगती है। एंड कीबोर्ड के बैक साइड पर हमें 2 एडजस्टेबल बटन्स मिल जाते हैं और रबर की पैडिंग मिल जाती है। एंड ऑन ऑफ के लिए एक बटन मिल जाता है जिससे आप कीबोर्ड को वायर्ड मोड, ब्लूटूथ मोड या फिर 2.4 गीगाहर्ट्ज डोंगल से भी यूज कर सकते हो। एंड गाइस कीबोर्ड के बारे में बात की जाए तो कीबोर्ड की बिल्ड काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। एंड कीबोर्ड के साइड में आपको स्टैक्स की बैंडिंग देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। ये कीबोर्ड आपको 80% डिज़ाइन लेआउट के साथ मिल जाता है। एंड ये कीबोर्ड के बैक साइड पर हमें एक 2.4 गीगाहर्ट्ज का डोंगल मिल जाता है जो कि मैग्नेटिकली अटैच हुआ मिल जाता है हमें। और ये कीबोर्ड को आप इस डोंगल के यूज से आप अपने मोबाइल से, पीसी से, लैपटॉप से, किसी से भी यूज कर सकते हैं। और इसके साथ हमें ये ब्रेडेड केबल मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगती है। एंड ये की पुलर्स मिल जाता है जिससे आप की चेंज या अनचेंज कर सकते हो। एंड दिस इज हाउ दिस कीबोर्ड साउंड्स। इस कीबोर्ड में आपको MDA प्रोफाइल डबल शॉट PBT की कैप्स मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मुझे क्लिक INC HP स्विचेस रिसीव हुए हैं। अगर स्विचेस के बारे में बात की जाए तो आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इन स्विचेस या की कैप्स को आप इजीली चेंज कर सकते हो। एंड इस कीबोर्ड में आपको काफ़ी सारे वैरायटीज़ में स्विचेस अवेलेबल मिल जाते हैं इनका ऑफिशियल वेबसाइट से, तो आप उधर से बाय कर सकते हो। तो भाई बात की जाए इस कीबोर्ड के बैटरी लाइफ की, तो ये कीबोर्ड आपको 500 आवर्स की बैटरी लाइफ प्रोवाइड करता है। एंड ये कीबोर्ड गैस्केट माउंट स्ट्रक्चर के साथ आता है एंड विथ ABS स्टाइल मटेरियल। तो गाइस फंक्शन प्लस विंडोज की प्रेस की जाए तो विन की लॉक या अनलॉक होती है। फंक्शन प्लस टिल्डा प्रेस किया जाए तो विंडोज या मैक्स में स्विच कर सकते हो। फंक्शन प्लस एस्केप होल्ड किया जाए तो फैक्ट्री रीसेट हो जाता है। एंड फंक्शन प्लस राइट कंट्रोल प्रेस किया जाए तो RGB के मोड्स चेंज कर सकते हो। एंड इसमें आपको काफ़ी सारे RGB के मोड्स दिख जाते हैं जो कि देखने में भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर एंड ऑसम लगते हैं। तो आपको इस कीबोर्ड के साथ सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिल जाता है जो कि आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट से इजीली डाउनलोड कर सकते हो, और इस सॉफ्टवेयर को यूज करना काफी ज्यादा आसान है। सो कुछ इस तरीके का आपको सॉफ्टवेयर का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सो इसमें आपको बेसिक फंक्शनलिटी मिल जाते हैं जैसे कि मैक्रो सेट करना, RGB के लाइट सेट करना, या फिर आप पर के RGB भी सेट कर सकते हो जो कि काफी ज्यादा आसान है।
ओवरऑल मैं सॉफ्टवेयर को डिसेंट कहूँगा, बट अभी के लिए ये सिर्फ विंडोज सपोर्ट करता है।